सर्दियों में आपको भी ठंडी हवा लगते ही खांसी शुरू हो जाती है, नाक बंद, गला खराब और बार बार छींक आती हैं, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। इस वीडियो में मैं आपको ऐसे देसी घरेलू उपाय बता रहा हूँ जो आपको अपनी किचन में ही मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो पहला उपाय है अदरक का रस 10 ग्राम, शहद 10 ग्राम, दोनों को मिलाकर गर्म करें, फिर उसको खा लें। दिन में 2 बार खाएं। अगर आप खाते हैं तो आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। अगर बच्चों को सर्दी जुकाम होता है तो अदरक का रस, पान का रस और शहद तीनों को मिलाकर दिन में 2 बार खाने से सर्दी जुकाम बच्चों का ठीक हो जाएगा। तीसरा उपाय है अनार का छिलका 20 ग्राम लेकर पानी में उबालें, फिर उसे छानकर उसमें थोड़ी सी चीनी और थोड़ा सा हल्का काला नमक मिलाकर पीने से सूखी खांसी आपकी ठीक हो जाएगी। चौथा उपाय है एक अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा गुड़ मुंह में रखकर चूसने से खांसी है ठीक हो जाएगी और आपका जो कफ है वो भी बाहर निकल जाएगा। चौथा यानी कि अब पांचवा उपाय है आंवले के छिलके को सुखाकर उसका चूरन बना लें और उसमें थोड़ी सी मिश्री ही मिला लें। जितना आंवले का चूरन है उतनी ही उसमें मिश्री मिला लें और 6 ग्राम सुबह ताज़े पानी से खाएं। पुरानी से पुरानी खांसी आपकी ठीक हो जाएगी। मेरे दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करें। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। मिलते हैं अगले हेल्थ वीडियो में। थैंक यू वॉचिंग दिस वीडियो। जय हिंद दोस्तों।